दोस्तों नमस्कार। दोस्तों आज बात करेंगे हम टैबलेट मोंटेकॉप 10 के बारे में। टैबलेट मोंटेकॉप 10 दो दवाओं का मिश्रण होता है जिसमें लेवोसेट्राजिन और मोंटेलुकास्ट होता है। लेवोसेट्राजिन इसमें 5 mg होता है और मोंटेलुकास्ट इसमें 10 mg होता है। क्वेश्चन नंबर पहला है कि इसके मुख्य इस्तेमाल क्या हैं। तो आंसर आपका यह है कि एलर्जी के कारण छींकें आना, सर्दी जुकाम बुखार होना, त्वचा में एलर्जी होना, खुजली होना आदि में इस टैबलेट को इस्तेमाल किया जाता है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है कि टैबलेट मोंटेकॉप 10 के साइड इफ़ेक्ट क्या हैं। तो दोस्तों इसके साइड इफ़ेक्ट हैं दस्त लगना, मुंह में सूखापन महसूस होना, थकान महसूस होना, सिरदर्द होना, मिचली आना, नींद आना आदि इसके साइड इफ़ेक्ट हैं। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है मोंटेकॉप 10 टैबलेट का इस्तेमाल कैसे करें। तो इसे साबुत निगलने, टैबलेट को खाना के बाद या खाना के पहले ले सकते हैं, लेकिन इसे एक निश्चित समय पर लेना बेहतर रहता है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है मोंटेकॉप 10 टैबलेट किस प्रकार काम करता है। तो मोंटेकॉप 10 टैबलेट दो दवाओं का मिश्रण है। नंबर 1 है लेवोसेट्राजिन, नंबर 2 है मोंटेलुकास्ट। तो बात करते हैं लेवोसेट्राजिन के बारे में। लेवोसेट्राजिन एक एंटी एलर्जिक है जो नाक बहने, आँखों से पानी और छींकें आने का कारण बनने वाले केमिकल मैसेंजर हिस्टामिन को रोकता है, जिससे पेशेंट को जल्द से जल्द राहत मिलती है। अब बात करेंगे दवा नंबर 2 है मोंटेलुकास्ट। एक ल्यूकोट्रियन एंटागोनिस्ट है। यह दवा अन्य केमिकल मैसेंजर ल्यूकोट्रिन के एक्शन को ब्लॉक करने का काम करती है। यह वायुमार्गों और नाक में इन्फ्लेमेशन यानी कि सूजन को कम करता है, जिससे पेशेंट्स को सांस लेने में तकलीफ ना हो। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है क्या गर्भावस्था के दौरान टैबलेट मोंटेकॉप 10 को इस्तेमाल कर सकते हैं या नहीं। तो दोस्तों गर्भावस्था के दौरान टैबलेट मोंटेकॉप 10 को ले सकते हैं। इससे कोई बच्चे को प्रॉब्लम नहीं होती है, ना ही माँ को प्रॉब्लम होती है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है क्या स्तनपान कराने वाली माँ या महिला मोंटेकॉप 10 टैबलेट को इस्तेमाल कर सकती हैं। जी हाँ, ब्रेस्ट फीडिंग यानी कि स्तनपान कराने वाली महिला टैबलेट मोंटेकॉप 10 को इस्तेमाल कर सकती है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट है क्या ड्राइविंग करते समय मोंटेकॉप 10 टैबलेट के इस्तेमाल से कोई प्रॉब्लम हो सकती है। जी हाँ, ड्राइविंग करते समय यदि आपको चक्कर महसूस हो और दृष्टि प्रभावित हो और नींद आए तो दोस्तों यह टैबलेट ना लें, या टैबलेट ले ली है